नमस्कार दोस्तों। अगर किसी को दांत में कीड़ा लगा है या पुराने से पुरानी खांसी है, दमा है, भाई उन लोगों को जो कटेरी कटेरी कहते हैं जिसको, उसके फल को धुआं लेने से जो दांत में कीड़ा है वो बाहर निकल जाता है। और इसका पंचांग का काढ़ा बना के पीने से आपके जो दमा है या पुरानी से पुरानी खांसी है वो जड़ से ख़त्म हो जाती है। भाई आयुर्वेदिक पंसारी की दुकान से लाइए या कहीं आपके आसपास मिल जाए तो उससे अच्छा तो कुछ नहीं है, वो फ्री का है। भाई उसका इस्तेमाल कीजिए, आपका कीड़ा भी, दांत का कीड़ा है वो ख़त्म हो जाएगा। और जो खांसी है पुरानी से पुरानी या दमा है वो ख़त्म हो जाएगा। भाई हमारी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, पसंद आए तो लाइक कीजिए। धन्यवाद।